नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो वाय सी एज्युकेशन महाराष्ट्र चॅनलमध्ये आपले सहर्ष स्वागत आहे आज आपण यत्ता सहावी विषय हिंदी संकलित मूल्यमापन सत्र एक म्हणजेच प्रथम सत्र परीक्षेची प्रश्नपत्रिका पाहणार आहोत ही प्रश्नपत्रिका एकोणचाळीस गुणांसाठी आहे तोंडी परीक्षेसाठी दहा गुण असतात व लेखी परीक्षेसाठी चाळीस गुण असतात प्रश्न क्रमांक पहिला कोष्टक मेसे उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानुंकी पूर्ती करो एक हिलाया गिरी पर न कलसी गुरुदेव ने जब लिखना शुरू किया तब बांग्ला भाषा में ऐसी कोई चीज नहीं थी तीन कमरा बिजली की रोशनी से जगमगा उठा चार गांव के पास पुस्तक मेला लगा था पांच झूला झूले सोने का झूले रेशम की डोरी पुढ़ प्रश्न प्रश्न क्रमांक दोन निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखो पांच गुणा सा प्रश्न है एक बस स्थानक में क्या शुभेच्छा लिखी है उत्तर बस स्थानक में यह शुभेच्छा लिखी है आपकी यात्रा सुखद सुनहरे पंखों वाली एक परी खड़ी थी तीन जन्मदिन किसका था उत्तर जन्मदिन पूजा का था चार नदी के पार खड़े होकर कभी क्या करते उत्तर नदी के पार खड़े होकर कभी मम्मी मम्मी चिल्लाते थे पांच साहित्यिक कार्यक्रम होने होणेवाला था या प्रश्नाचे उत्तर पाहण्याअगोदर विद्यार्थ्यांसाठी एक सूचना आहे जर तुम्ही चॅनलवर नवीन असाल तर आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करा जेणेकरून पुढील सर्व अपडेट तुम्हाला मिळतील उत्तर साहित्यिक कार्यक्रम शांतिनिकेतन मे था तसेच जर तुम्हाला इतर विषयांचे पेपर आवश्यक असतील तर आपल्या चॅनलच्या प्लेलिस्टमध्ये उपलब्ध आहेत प्रश्न क्रमांक तीन नीचे लिखे वाक्य किसने किससे कहे है दोन गुण हा प्रश्न है एक तुम यहाँ उदास क्यों बैठे हो उत्तर यह वाक्य परिणय ऋत्विक से कहा दोन क्यों इस तरह पानी बर्बाद कर रहे हो उत्तर यह वाक्य में वाक्य माँ ने बबलू से कहा है ब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखो चार गुणी हा प्रश्न है एक रेल स्थानक पर टिकट देने की क्या व्यवस्था है उत्तर प्रवेश द्वार के पास ही दो काउंटर है यहाँ आरक्षित टिकट मिलते हैं टिकट संग्राह चेकर बाहर आने वाले यात्रियों यात्रियों के टिकट की जांच कर रहे कर रहा है दोन बबलू ने किस बात को कभी नहीं जाना उत्तर पानी और बिजली का भंडार सीमित होता है उसकी बचत करनी चाहिए वह कितने अनमोल है, हमें इसको भविष्य के लिए बचाकर रखना चाहिए यह बात बबलू ने नहीं जानी क निम्नलिखित शब्दों के अपने वाक्य में प्रयोग करो एक परी पापा की परी बेटियां होती है दो जन्मदिन ड निम्नलिखित मोहरों का अपने वाक्य में प्रयोग करो दोन गुण दंग रह जाना हमेशा चुपचाप रहने वाला नरेश जब माँ से बदतमीजी से बात करने लगा तो सभी लोग दंग रह गए दोन चकित होना बिन मौसम बरसने वाली बरसात ने सबको चकित कर दिया प्रश्न क्रमांक चार निम्नलिखित वाक्य में उचित विराम चिन्ह लगाओ दोन गुण एक माँ अब पानी की एक भी बूंद बर्बाद नहीं होगी बबलू बोला डबल अवतरण चिन्ह द्यायचं आहे दुहेरी अवतरण चिन्ह माझ्या अगोदर दिलेलं आहे आणि इकडे होगीनंतर सोल्प्युराऊन देऊन दुहेरी अवतरण चिन्ह द्यायचं आहे ब निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द लिखो केवल तीन गुण तीन एक सूरज अरुण किंवा रवी पाणी जल नदी सरिता घर मकान क निम्नलिखित शब्दों के वचन बदल कर लिखो कोणतेही तीन तीन गुणांसाठी बूंद बूंदे आख आखे कमरा कमरे परी परिया प्रश्न क्रमांक पाच अ निम्नलिखित शब्दों के विरोधार्थी शब्द लिखो एक दिन रात बडा छोटा दोस्त दुश्मन ऊपर नीचे दिए गए शब्दों को मातृभाषा में लिखो दोन गुणांसाठी अमृत पेरू किताब पुस्तक गुब्बारा फुगा उचित शब्द बनाकर लिखो स क ग न वड्स दिलेले आहेत संगणक कार सरी सरकारी कप, प छिली छिपकली दोन गुणांसाठी हा प्रश्न आहे पुढील प्रश्न सही विधान के सामने सही का टिक और गलत विधानों के सामने गलत का टिक चिन्ह लगाऊं। बिजली आने पर सभी बच्चे खुशी से नाचने लगे सही गुरुदेव की प्रारंभिक कहानियाँ ग्रामीण जीवन की है सही ऋत्विक अपने पिता के साथ मेला देखने जाना चाहता था गलत प्लेटफॉर्म पर जाने के लिए सुरक्षा द्वार में से जाना होता है सही झूले में रेशम की डोरियां लगी है सही अशा प्रकारे आपण संपूर्ण प्रश्नपत्रिका उत्तरासहित पाहिलेली आहे धन्यवाद जर तुम्हाला हा व्हिडिओ आवडला असेल तर प्लीज लाईक करा शेअर करा आणि आपल्या चॅनलला सब्स्क्राइब करा जेणेकरून पुढील अपडेट वेळेवर तुम्हाला मिळतील